तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And बस हवा निकल समथिंग हम लोग भीरा से निकले थे 8:30 9 o'clock को, और हम लोग यहाँ पर पहुँचे 1:30 1 o'clock को, मीन्स समथिंग 5 hours लगा। और फिर यहाँ पर उतरने के बाद एंट्री फीस है, किसको कहना है, 100 रुपीज़, और गाड़ी पार्किंग का बाइक का 50 रुपीज़ एंड कार का 100 रुपीज़। और उसके बाद फिर आपको मैक्सिमम चलना पड़ेगा 2 से 3 hours। इतना नज़दीक, इतना मतलब हम लोग आधे घंटे चल रहे, किसी से भी पूछ रहे तो हर कोई बोलते भाई अभी तुम लोग खाली 20% चढ़ के आओ, 75% to 80% और बाकी है। आधे घंटे से हम लोग चले तो भी, इट मीन्स कि यहाँ पूरा ऊपर टॉप पे जाने के लिए 3 से 2.5 से 3 hours चाहिए पूरा। अरे अंदर चलो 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 भाई, वो आपका दोस्त अब्दुल शेख प्रिंस काजी, और आज का चैलेंज है कि कौन चढ़ेगा ऊपर। तो समथिंग आधे घंटे चल रहे और अभी आई थिंक 1.5 या 1 hours और है यहाँ से, मीन्स जहाँ आप गाड़ी पार्क करोगे वहाँ से आपको 1.5 hours या 2 hours वॉक करना पड़ेगा पैदल। कोई बोल रही है 1 घंटा, कोई बोल रही है 1 घंटा, कोई बोल रही 2 घंटा, और कोई बोल रहा है 3 बजे बंद हो इसलिए हम लोग खुद जाके देखते हैं कि क्या टाइम है एग्जैक्टली। यस, गोरी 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 काला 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 काला, हमारा गोप्रो ऑन हो गया। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। खराबी कब हुआ था रे? The struggle is real. ये भी लेके चलना पड़ेगा। पूछो मत, हालत खराब हो गई बच्चे की, हौसला है ऊपर जाने का। ऊपर जाने का अब्दुल, ऊपर मीन्स पहाड़ पे या ऊपर ऊपर? वो रास्ता बता देगा किधर जाऊंगा मैं। देख लो ना, ये सब ऐसा कुछ दुर्घटना हो सकता है आपको। किससे पूछो, ये अलग ही अलग टाइम आ रहे, आधा घंटा, 1 घंटा, 2 घंटा, 3 घंटा, किसी को खुद नहीं पता कितना घंटा लगेगा जाने और आने में। एक बंदा का बोलता है जाते जाते बंद हो जाएगा, चलते जाए पहुंच जाएगा। नीड हेल्प ब्रो। भाई कंटिन्यू फोकस। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं भाई, वो मेरी यहाँ नहीं बस, हाँ वो चलेगा।
राइट वन मनोज, लेफ्ट वन अब्दुल। क्या झगड़ा हो गया इसीलिए समझ रहे हो ना, गुस्से में जा रही है। कोई नहीं, पानी में हमारे साथ रहने वाली है। घास सूख गई है। होता है दीवाना। की रोजी रोटी खा जाऊंगा मैं। हमसे नाराज होके कहाँ तक जाओगे, दिल हमारा ये। कब तक जहाँ भी जाओगे हमारे पास ही आओगे। क्या हुआ भाई? आधा घंटा। इतनी खुशी मुझे आज तक। We'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. जैसा कि गाइस बाहुबली की शूटिंग इसी नाले मतलब इसी वाटरफॉल में हो रही थी। अरे कहना क्या चाहते हो? 2.5 घंटे से कंटिन्यू चल रहे, 2.5 घंटे हो गया। ये दुख दर्द खत्म ही नहीं होता, कब खत्म होगा? ये बोल गया वो बोलेगा इससे भी पूछो, बस भाई 1 घंटा लगेगा, आधा घंटा लगेगा, फिर बोलते अभी भी 1.5 घंटा लगेगा। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। वो पहाड़ दिख रहे, फर्स्ट वन, उसके पीछे से वॉक करके आने यहाँ तक, और अभी भी आधा घंटा और रास्ता बाकी है। तो समझ जाओ आप लोग, यहाँ पर आओ तो विदाउट शूज़ पहनने मत आओ, बिकॉज बहुत ज़्यादा स्केटी है। इतना ज़्यादा स्केट हो रहे पूछ नहीं सकते। अगर आप विदाउट शूज़ आ रहे हो तो बी सेफली। We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. सो फाइनली हम लोग सब पहुँच गए सेफली एंड फाइनली सक्सेसफुली। भाई इतना चला है वो लग गई है। Shadow turns to sun rays, and we'll go through the wastelands. आज की मजबूरी यही खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिला हूं, मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।